हेलो दोस्तों, जैसा आप देख सकते हैं मैंने एक ड्रोन खरीदा है। इसका नाम है किंग ड्रोन। मैंने अमेज़ोन से खरीदा है। इसका प्राइस है 2500। जैसे कि आप देख सकते हैं, चलिए हम इसे ओपन करने के लिए करने से पहले हम इसे रीड कर लेते हैं। यह जैसा आपको कैमरा का सिंबल दिख रहा होगा, इसमें कैमरा नहीं होगा पर इसका ऑप्शन तो होगा। वो एक्स्ट्रा लेना चाहिए और बाद में आपको बताऊंगी ये कहाँ लगाते हैं। और इसमें 5 LED है जो 6 कलर चेंज हो सकता है और 360 रोलिंग और रिवर्स बटन है। इसको टैप करने से आपका ड्रोन रिटर्न आ सकता है। और यहाँ नोटिस लिखा है, उसे आप पढ़ लीजिए और वार्निंग भी। और जैसा आप देख सकते हैं मेड इन चाइना है। और यहाँ कुछ नहीं है और यहाँ भी कुछ नहीं है। देख, असेंडिंग, डिसेंडिंग, फॉरवर्ड, बैकवर्ड, लेफ्ट, राइट, टर्न, लेफ्ट एंड राइट, स्लाइड, फ्लाइट, एक्सेलरेशन, 360 फ्लिप, वीडियो कैमरा। पर वीडियो कैमरा कुछ ऐसा नहीं होता। चलिए आज शुरू करते हैं। यह है वो ड्रोन, उसके अंदर क्या क्या है हम देखते हैं। पहला सा बैटरी वो 380 mAh का है, 3.7 वोल्ट का। और 2 लैंडिंग गियर्स, बहुत लाइट वेट है ये। और 2 प्रोपेलर्स, एक राइट प्रोपेलर और एक लेफ्ट प्रोपेलर। इसे आप देख सकते हैं, यहाँ लिखा है A और यहाँ लिखा है B। इसे आप लगा सकते हैं आपका फैन डैमेज हुआ तो। और यहाँ एक स्क्रू ड्राइवर मिला है जिससे आप कुछ रिपेयर हो तो रिपेयर कर सकते हैं। और एक USB चार्जर जिससे आप चार्ज कर सकते हैं इस बैटरी को यहाँ पर लगा के। और नेक्स्ट ओपन करते हैं। हम देख सकते हैं ये रिमोट है, इस पे 4 बैटरी लगता है। हम बैटरी लगा लेंगे, 1 2 3 4 सब नए नए लगाने हैं। इस नए और बीच में कुछ पुराने लगाए तो ये रिमोट बंद हो जाता है। अब ये 2 बटन एक है और ये बटन है, इससे आप ऊपर ले जा सकते हैं और नीचे ले आ सकते हैं। इसको कोई स्पिन नहीं है जो रिटर्न आ सके, ऊपर ऊपर ऊपर। और ये लेफ्ट के लिए ड्रोन रोटेट होगा और राइट के लिए राइट को रोटेट होगा। और ये है फ्रंट जाने और बैक आने और लेफ्ट जाने और राइट जाने। और एक आपको जैसा दिखते है एक फ़ोटो को सिंबल है, इसे टैप करते हुए हमें ड्रोन से फ़ोटो खींचा जाएगा। और ये वीडियो को सिंबल वीडियो खींचता है। और ये लेफ्ट एंड अप एंड डाउन, दिस इज फ्रंट एंड बैक टिम। अगर आपका ड्रोन किसी भी साइड पे घूम रहा है तो आप राइट पे घूम रहा है तो लेफ्ट रिम दे सकते हैं, उसका ऑपोजिट है तो राइट रिम दे सकते हैं। जैसे ये 2 बटन फॉरवर्ड और बैकवर्ड और ये लेफ्ट और राइट, ये रोटेट करना। हाँ, 2 बम्पर बटन से ये आप देख सकते हैं। ये बटन में फास्ट मीन्स 1 टैप आप फर्स्ट से बहुत फास्ट जा सकते हैं। और 3rd टाइम ये ड्रोन का हाई स्पीड चल सकते हैं, बहुत स्पीड ड्रोन। और इस बम्पर बटन से क्लिक मार सकते हैं और इसे लॉन्ग प्रेस करते हुए आपको रिटर्न हो जाएगा आपका ड्रोन। और इसे लॉन्ग प्रेस करते हुए आपका ड्रोन इजी मोड में आ जाएगा कि आपको बहुत दूर गए तो दिखेगा नहीं कैसा हम ड्राइव करेंगे। तो इसे इजी करने के लिए लॉन्ग मोड हो जाएगा। अब नेक्स्ट ड्रोन निकलती है। और ये देख सकते हैं एक मेन्यू है, इसे आप कट करिए, अपना ड्रोन ड्राइव कीजिए वरना आपका ड्रोन खराब हो सकता है। और नेक्स्ट हम ड्रोन को खोलेंगे। ये ड्रोन बहुत लाइट वेट है। अब जैसा कि आप देख सकते हैं बल्ब व प्रोपेलर्स, इसमें भी लिखा होगा AB ऐसा। और गार्ड्स हो तो गार्ड्स को
निकालिए मत, वो बहुत इम्पोर्टेंट है वरना आपको प्रोपेलर फट हो सकता है। जैसे कि यह देख सकते हैं फोरलेस मोटर से यहाँ पर, और नीचे भी है LED लाइट से। और मैंने बोला था कैमरा के लिए ऑप्शन है, पर कैमरा नहीं मिलेगा। यह देखिए 3 स्टिक्स है, इसमें आप लगा सकते हैं अपना कैमरा के प्लग, और फोटो भी खींच सकते हैं और वीडियो भी कर सकते हैं। ये ऑन ऑफ स्विच है। और यह बैटरी की प्लेस, इस बैटरी को लगा। आपको उस बैटरी का टाइम अच्छा नहीं लगा तो आप बड़ा बैटरी ले सकते हैं, बड़ा mAh की बहुत सा प्लेस है इसके अंदर। चलिए अब हम स्टार्ट करके देखते हैं। बैटरी अब हम गार्ड्स लगा लेते हैं। ये गार्ड्स इस होल्स पे लगा लेंगे हम। ये लगा लिया, और एक और। ओके, ऑन करूंगी मैं। आप जैसा देख सकते हैं ऑन हो गया है। अब हम रिमोट आपको दिखाऊंगा। आपको ए बटन टैप करते हैं, आपको लाइट ब्लिंक होने दिखेगा और वहाँ भी ब्लिंक होने दिखेगा। इससे ऊपर कीजिए, ये दोनों लाइट फास्ट ब्लिंक हो जाएगा। और नीचे अब ये ड्रोन ऑन है। अब आपको कुछ भी चाहिए कर सकते हैं, अपने ड्रोन स्टार्ट कर सकते हैं। ऊपर करते हुए देख सकते हैं, 1 मिनट, हाँ, इससे ऊपर करते हुए ऊपर आएगा, और लेफ्ट करते हुए फिर रोटेट हो जाएगा ऐसा। और इस बटन से आप लेफ्ट, राइट, फ्रंट, बैक, और ये ट्रिम बटन आप देख सकते हैं। ये लेफ्ट के लिए हो रहा है, तो हम इस बटन को ऐसा कर लेंगे। अब देखिए स्ट्रेट हो गए। अब इस तरफ होगा, ऐसे ही आपको एडजस्ट करना है इसको। अब देखते हैं। Video kita blur. Oke.